गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी। लास्ट वीडियो के अंदर हमने आयन की इलेक्ट्रिक चार्ज कैलकुलेट की थी। आज इसके एक्स्ट्रा न्यूमेरिकल कंप्लीट करेंगे, जिसका एमसीक्यू भी बता सकते हैं। ओके, इलेक्ट्रिक चार्ज की क्वांटाइजेशन की फॉर्मूला थी क्यू इज इक्वल टू एन ई। नाउ फर्स्ट कैलकुलेशन, हाउ मच इलेक्ट्रॉन इन वन कूलम नेगेटिव चार्ज। So, in given equation, Q is equal to minus 1 coulomb, E is equal to minus 1.6 10 raised to minus 19, and therefore, Q is equal to NE, and therefore, N is equal to 1 upon 1.6 10 raised to minus 19. Okay, 10 raised to minus 19, जब ऊपर carry forward करेंगे, तो plus 19 होगा। अब उसको स्प्लिट करेंगे, सो 10 इंटू 10 डस टू 18 होगा। सो आंसर इज 6.28 10 डस टू 18। नाउ सेकेंड क्वेश्चन, कैलकुलेट द नंबर ऑफ प्रोटॉन इन 2 माइक्रो कूलम पॉजिटिव चार्ज। सो इन गिवन क्वेश्चन, कैपिटल Q इज इक्वल टू 2 माइक्रो कूलम, एंड देयरफॉर 2 इंटू 10 डस टू माइनस 6 कूलम। The electric charge of proton is 1.6 10 plus 2 minus 19 coulomb. So now sabhi value hum formula substitute karenge. So Q is equal to 2 into 10 plus 2 minus 6 is equal to N into 1.6 10 plus 2 minus 19 coulomb. So now N is equal to 2 into 10 plus 2 minus 6 upon 1.6 into 10 raised to minus 19 coulomb, and that is equal to, so number of proton is 1.25 10 raised to 13. Okay, now similarly third question, calculate the number of proton in 4.8 nano coulomb positive charge. So here Q is equal to 4.8 into 10 raised to minus 9 coulomb, and E is equal to 1.6 10 raised to minus 19 coulomb. So now Q is equal to NE, Q is equal to 4.8 10 raised to minus 9, and that is equal to N into 1.6 10 raised to minus 19. So N is equal to 4.8 10 raised to minus 9 upon 1.6 10 raised to minus 19. So answer is 3 into 10 raised to 10. तो हमने तीन different question complete किए। सभी question की method similar है कि आपको electric charge दिया जाएगा, आपको number of proton या number of electron calculate करके देना है। अब इस तरह से दो क्वेश्चन मैंने और लिखे हैं जो आप सॉल्व कर सकते हैं, जो आप खुद प्रैक्टिस करके इसको कैलकुलेट करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है कैलकुलेट नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन इन 14.4 माइक्रो कूलम नेगेटिव चार्ज, एंड द सेकेंड क्वेश्चन इज कैलकुलेट द नंबर ऑफ प्रोटॉन इन 16 नैनो कूलम पॉजिटिव चार्ज। ओके, फर्स्ट मेथड में ऐसा था कि आपको टोटल चार्ज दिया जाता है, आप नंबर ऑफ प्रोटॉन या इलेक्ट्रॉन कैलकुलेट कर रहे थे। अब सेकेंड मेथड, सो लिखा है व्हाट इज द टोटल इलेक्ट्रिक चार्ज ऑफ 2 इंटू 10 डस टू 19 प्रोटॉन। अब नंबर ऑफ प्रोटॉन दिया जाएगा, हमको टोटल इलेक्ट्रिक चार्ज कैलकुलेट करके देना है। So formula is Q is equal to NE, N is equal to 2 into 10 raised to 19, charge of proton is 1.6 10 raised to minus 19, so 10 raised to plus 19 minus 19 cancel, answer is 3.2 coulomb. Similarly second question, what is a total electric charge of 3 million electrons? Okay, million मतलब
10 us to 6, 10 legs. So now Q is equal to NE, N equal to 3 into 10 us to 6, and electron ki charge ki magnitude minus 1.6 10 us to minus 19. So now the final answer is minus 4.8 10 us to minus 13 coulomb. तो ये दोनों न्यूमेरिकल में हमने चेक किया कि आपको नंबर ऑफ प्रोटॉन, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन दिया जाता है, आपको टोटल चार्ज कैलकुलेट करके देना है। इस टाइप के अब दो और न्यूमेरिकल खुद अपने आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। मैंने दो क्वेश्चन और लिखे हैं। द फर्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट इज अ टोटल इलेक्ट्रिक चार्ज ऑफ 10 10 टू 6 प्रोटॉन। And the second question is, what is a total electric charge of 10 as to 10 electron? तो ये दो मेथड हमने कंप्लीट की। Now, the third method. Okay, now third method. Question is, an object emit 10 as to 10 electrons. Find the magnitude of electric charge on given object. Once again, an object emit 10 as to 10 electron. Find the magnitude of electric charge on given object. Okay, जब किसी भी ऑब्जेक्ट से इलेक्ट्रॉन लॉस होगा या इलेक्ट्रॉन एमिट होगा तो ऑब्जेक्ट बिहेव एज अ पॉजिटिव चार्ज। द स्टेटमेंट इज एन ऑब्जेक्ट एमिट 10 एस टू 10 इलेक्ट्रॉन देन ऑब्जेक्ट बिहेव एज अ पॉजिटिव चार्ज। सो नाउ टोटल पॉजिटिव चार्ज ऑन एन ऑब्जेक्ट इज क्यू इज इक्वल टू एन ई एंड देयरफॉर क्यू इज इक्वल टू 10 एस टू 10 इंटू 1.6 10 as to minus 19. So answer is 1.6 10 as to minus 9 coulomb. Now similarly second question. An object emit 10 as to 10 electrons. What is the change in mass of an electron? Sorry, object. Again, an object emit 10 as to 10 electrons. What is the change in mass of an object? Okay, first question में ऐसा था कि suppose object electron emit करेगा, electron emit करेगा तो total charge कितनी होगी, लेकिन second के अंदर थोड़ा change है कि ना object emit 10 as to 10 electron, so what is the change in mass? Okay, the answer is the object lost 10 as to 10 electron, the mass of an electron is 9.1 10 as to minus 31 kg. Okay, जब object 10 as to 10 electron loss करेगा तो mass क्या होगा, decrease. So change in mass of an object, so total electron 10 as to 10, the mass of one electron is 9.1 10 as to minus 31 kg. So answer is 9.1 10 as to minus 21 kg, उतना decrease होगा। फिर से सपोज ऑब्जेक्ट 10 as to 10 इलेक्ट्रॉन एमिट करेगा तो ऑब्जेक्ट की मास डिक्रीज होगी। एक स्टेटमेंट याद रखना है, जब ऑब्जेक्ट इलेक्ट्रॉन एमिट करता है मतलब वो पॉजिटिव चार्ज क्रिएट करता है, और सेकेंड कि उसकी मास डिक्रीज होती है, लेकिन जो ऑब्जेक्ट इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा वो नेगेटिव चार्ज बनेगा और उसकी मास इंक्रीज होगी। इसे और एक स्टेटमेंट, देन ग्लास रॉड रब विद सिल्क, सो ग्लास रॉड बिकम्स पॉजिटिव एंड सिल्क बिकम नेगेटिव, बट द चेंज इन मास ऑफ अ गिवन सिस्टम इज जीरो। क्यों? क्योंकि ग्लास रॉड इलेक्ट्रॉन एमिट करेगा, इसका मतलब कि उसकी मास डिक्रीज होगी,
सिल्क इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा, इसका मतलब उसकी मास इंक्रीज होगी। जितनी ग्लास रॉड की मास डिक्रीज होती उतनी ही सिल्क की मास इंक्रीज होगी, एंड देयरफॉर चेंज इन द मास ऑफ गिवन सिस्टम इज ऑलवेज जीरो। नाउ इस टाइप के और एमसीक्यूज है, क्वेश्चन है जो एक्स्ट्रा क्वेश्चन में हम सॉल्व करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन इज द चार्ज ऑन 1 माइक्रोग्राम इलेक्ट्रॉन विल बी, चार्ज ऑन 1 माइक्रोग्राम इलेक्ट्रॉन विल बी। ओके, 1 माइक्रोग्राम दैट इज इक्वल टू 10^-6 ग्राम। सो नाउ इन केजी 10^-9 केजी। ओके, अब फॉर्मूला क्रिएट करेंगे कि चार्ज ऑन 9.1 10^-31 केजी इज इक्वल टू 1.6 10^-19 कूलम। मतलब एक इलेक्ट्रॉन के मास के ऊपर 1.6 10^-19 कूलम चार्ज होगा। सो 10^-9 केजी इलेक्ट्रॉन के ऊपर कितना चार्ज होगा? सो नाउ क्यू इज इक्वल टू 1.6 10^-19 into 10^-9 upon 9.1 into 10^-31. So now simplification is 175 coulomb. 175 coulomb. ये चार्ज नेगेटिव चार्ज होगा क्योंकि हमने जो कैलकुलेशन की वो 1 माइक्रोग्राम इलेक्ट्रॉन की चार्ज कैलकुलेट की है। नाउ सिमिलर सेकेंड क्वेश्चन, व्हेन पॉलीथीन इज रब विथ वूल देन -2 × 10^-7 कूलम चार्ज इज डेवलप ऑन पॉलीथीन, देन मास ट्रांस ऑन पॉलीथीन इज डैश। अब पहले भी एग्जाम्पल एक्सप्लेन किया है, ग्लास रॉड सिल्क के साथ रब करो, ग्लास रॉड पॉजिटिव बनेगा, सिल्क नेगेटिव। सिमिलरली प्लास्टिक या पॉलीथीन वूल के साथ रब करो तो प्लास्टिक बिहेव एज अ नेगेटिव एंड वूल बिहेव एज अ पॉजिटिव। अब अगेन वही फॉर्मूला यूज करेंगे, Q is equal to any, then Q is equal to any में से N is equal to Q by E. Okay, कितना mass transfer होगा? So mass transfer is equal to N into ME. So number of electron is Q upon E. In mass of one electron, ME is equal to 9.1 × 10^-31. Okay, अब सभी value हम substitute करेंगे. So Q is equal to -2 × 10^-7. Mass of electron 9.1 × 10^-31 kg. And charge of electron -1.6 × 10^-19. Now इसको simplify करेंगे. So answer is 11.38 × 10^-19 kg. इसका मतलब कि जब पॉलीथीन वूल के साथ रब करेंगे तो मास ट्रांसफर ऑन पॉलीथीन, मतलब इलेक्ट्रॉन वूल से पॉलीथीन पे जाएंगे तो मास ट्रांसफर ऑन पॉलीथीन इज 11.38 × 10^-19